क्या आपको पता है न्यूबॉर्न बेबी को बर्प करवाना कितना ज़रूरी होता है? आइए जानते हैं। न्यूबॉर्न बेबी जब मिल्क पीता है तो साथ में हवा भी निकल लेता है। ये हवा पेट में फंस जाती है जिससे बेबी को गैस, डिस्कम्फर्ट और कॉलिक पेन हो सकता है। इसलिए फीडिंग के बाद हमेशा बेबी को बर्प कराना ज़रूरी है। सिर्फ 5-10 मिनट बर्पिंग से बेबी का पेट हल्का रहेगा, डाइजेशन बेटर होगा और बेबी पीसफुली सो पाएगा। न्यूबॉर्न को फीड के बाद बर्प करवाना एक सिंपल पर असेंशियल हैबिट है।